नमस्कार दोस्तों, MRC टेक में आपका स्वागत करता है आपका दोस्त आनंद गुप्ता। जैसे कि अब हम देखने जा रहे हैं एक LED बल्ब खराब हो रखा है, इसे कैसे रिपेयर करते हैं इसके बारे में हम देखेंगे। पहले हम इसे प्लग इन कर लेते हैं लाइट में। ये देखिए ब्लिक कर रही है, देख सकते हैं पूरी तरह से जल नहीं रही है। आज इसको हम देखेंगे किस तरह रिपेयर किया जाता है। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये जो है ये छोटी छोटी देख रहे हैं, ये आपका LED बल्ब है। इसी में से कोई एक बल्ब आपका ख़राब हो जाता है, जिस वजह से आपकी पूरी सर्किट काम करना बंद कर देता है। तो आइए एक एक करके कैसे फाइंड करते हैं इसे हम देखते हैं। दोस्तों एक बात बता दें, सावधानी से करें क्योंकि करंट लगने के ये देख रहे हैं डिप करके लाइट जल रही है, हल्की हल्की ब्लिक करके लाइट जल रही है, देख सकते हैं। देखिए लाइट दिया हुआ, इसमें करंट लग सकता है, इसके आप ध्यान रखिएगा। ये देखिए इसे शॉर्ट करने से आपका ये जलने लगेगा। ये देखिए ये बस ये बल्ब खराब है। ये देखिए बस इसे यहाँ से शॉर्ट कर देने से आपकी लाइट जलने लगेगी। चलिए इसे हम रिपेयर करके देखते हैं। जैसा कि दोस्तों देख रहे हैं, यहाँ से मैंने ये देखिए जंपर कर दिया है। यहाँ से बस एक छोटा सा तार लेके यहाँ से मैंने जंपर कर दिया है। अब इसे देखते हैं बल्ब में लाइन में लगा कर कि ये बल्ब हमारा पूरी तरह से तैयार हुआ है कि नहीं हुआ। इसी तरह दोस्तों बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। MRC टेक इसी तरह आपके लिए नए नए लेटेस्ट वीडियो लाते रहेंगे टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में। थैंक यू फॉर वॉचिंग।